Enemies ahead. नहीं स्कॉट टाकड़ी हो क्लोज रेंज ये लो इनका तो जिसको देखते हैं तभी निकल जाता है, क्या ही बोले। कंटेंट नहीं Enemies ahead. यो मदर फादर पता है मैं उसको टैप टैप कर दिया था। अबे राश तो आ तो रहा हूँ, कितनी तेज भागते हुए हम यहाँ पे आ जाओ। Enemies ahead. हम एक पेड़ पे Watch out. तो कसुरा हम चला रहा एक वो वजीर पेड़ भाई पे। वजीर भाई मैं गया वजीर भाई मैं गया वजीर भाई को श्रद्धांजलि को जल्दी अबे मेरे को हाथ लगा मैं चले जाऊंगा मैं आ रहा है, मैं आ जाया। अरे यहाँ पे रिवाइव कर रहा है मेरे सामने, यहाँ पे। Marked a location. अरे रिवाइव छोड़ के मुझे मारते हैं। हेल्थ भी नहीं है बे गुलाम पोजीशन चेंज कर दे पटिया ले लो। मारा अरे तू Enemies ahead. अरे नंबर 2 तुम रश कर दो और रिवाइव। अरे वो बॉम्ब डाल जब तक के तू गुलाम तू लेफ्ट से जा मैं नहीं है मैं बैंडेज मार हट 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 देख लो तो Marked a location. Marked a location. भाई अबे मेरे को रिवाइव कर तुम ही बचे हो। अबे पहले मैं गुल्लू मैं तेरा तीसरा चौथा नॉक है मेरा वजीर भाई को श्रद्धांजलि दो सबसे पहले अरे भाई मैं वहाँ पे छुपा हुआ था, गाड़ी आकर वहीं पे रुकी। बोल रहा है वजीर भाई चेक करो कॉल पे कुछ बोलेगा तो अबे हमारी जान पड़ी थी बे इसको उठाने के लिए अबे हेल्थ किट दे ससुरा इधर ड्रॉप गिरा बे अटैक सही है दे रहा। निकल के तो पानी से, अभी निकलना पानी से। ये लो ड्रॉप किया ऊपर यहाँ पे। अटैक मैंने फेंका रहे यहाँ लगा था ले वाले को कोई यहाँ पे I got वो है, supplies. क्या कहते हैं वो वाला स्नाइपर का मैग भी पड़ा है उसके अंदर, अगर चाहिए हो तो। वो इधर फेंका मैंने
ये साइड Watch out! Watch out! ड्रॉप जोन के बाहर है। अरे यार Enemies ahead! इसमें से मुझे पता है, इसमें से मुझे किल नहीं मिलने के। अबे गाड़ी अबे गाड़ी अबे गाड़ी। Watch out! अरे रुक गई गाड़ी। अबे गिर जा रहा है। ये रहा इस Marked a location. Enemies ahead! उस बस के पीछे बंदा है। एक ने खाया बॉडी। एक तुम्हारे वहां पे आया, वो उतरा जस्ट अभी देखो। नहीं मैंने करा होता हूँ। हो गया ऊपर। अरे बच गया। चलो ये तो कंफर्म हो गया, एक ही स्क्वाड है। ऊपर सबसे ऊपर नेड़ फेंक रहा। अरे कूदा बंदा।